सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो इस व्लॉग में मैं पटना गया हूँ साइकिल लेकर सर्विसिंग कराने। तो उसका वीडियो है और हम 3 दोस्त गए थे, मैं और मेरे 2 दोस्त थे। तो ये वीडियो में बहुत मज़ा आएगा, तो देखना, पूरा देखना और अच्छा लगे तो लाइक कर देना। तो गाइस, मैं घर से लेकर स्टेशन तक का मैं सीन नहीं रिकॉर्ड किया हूँ। मैं बताया था, मैं अपना साइकिल ऐसे चला के ले गया था और साथ में कार्टून भी ले गया था। और स्टेशन पे हम लोगों ने साइकिल को खोला और वहाँ पे हमने पैक किया और पैक करके ट्रेन में रखा। तो अब ठीक है, तो हम लोग पटना आ चुके हैं, पाटलिपुत्र स्टेशन से अभी उतरे हैं। अब जा रहे हैं रूम पे, पारस हॉस्पिटल के पास। सर जी इधर देखिए। तो गाइज, हम लोग वहाँ पे रूम लिए हम लोग, और रूम लेने के बाद फ्रेश हुए। फ्रेश होने के बाद आगे का सीन ये रहा। अभी हम निकल रहे हैं चाणक्य होटल के पास। साइकिल को रिपेयरिंग कराना है ना, तो अभी चल रहे हैं चाणक्य होटल के पास। ये लोग दोनों कैमरे ले खड़े हैं। तो अभी निकल रहे हैं हम चाणक्य होटल की तरफ। साइकिल है हमारा यहाँ, तो मिलते हैं बाद में। तो गाइस, अभी नीचे आ चुके हैं, अब जा रहे हैं वो। तो गाइस, मेरा कुछ सामान छूट गया था, तो फिर मैं वापस आया और लेकर फिर अभी मैं जा रहा हूँ। तो गाइस, कुछ देर में हम लोग पहुँच जाएंगे। अभी हम सोनक भैया का इंतज़ार कर रहे हैं। उन्होंने बोला था चाणक्य होटल के सामने रुकने के लिए, तो अभी हम चाणक्य होटल के सामने हैं। तो गाइस, साइकिल तो दे के आ गया, फिर मैं वहाँ जा रहा हूँ ऊपर में। अब फिर कल जाना है साइकिल लाने। अरे जूता पहन लो। ये दोनों आदमी कैमरे से डर रहे हैं बहुत ज़्यादा। अरे पहन लो पहन लो। आदित्य, कुछ बोलना चाहोगे? वो झाड़ू है, झाड़ू मारता अभी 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 एक जादू दिखाने वाले हैं। ये देखिए जादू। कौन सी का जादू?
ये गजेड़ी है। बोलो अब, अरे बोलना बे। ये हमारे प्रो कैमरामैन रात के समय में। मेरा हो गया ना। तो गाइस ये है हमारे राइड रूबी के भैया, इनके चैनल को प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो। 20 रुपये नहीं बोलेंगे। हाँ तो 20 रुपये नहीं बोलेंगे। हाँ तो अभी हम जा रहे हैं साइकिल लाने। साइकिल का रिपेयरिंग हो गया है। अब तो ये दोनों ये दोनों रूम में रहेंगे, अब जा रहे हैं अकेले। तो चलते हैं। राजे बोलो। तो चलते हैं फिर। तो अभी चलते हैं, रास्ते में मिलते हैं और फिर मिलते हैं वहाँ। तो ये रहे सौनक भैया, और ये हम लोग रात के समय मतलब थोड़ा ऐसे घूम रहे थे। और घूमने के बाद ये रहा मेरा साइकिल, आप देख सकते हो। ये रहा मेरा साइकिल, पूरा सर्विसिंग हो चुका है। तो फाइनली साइकिल रिपेयरिंग होके अब हम रूम पे आ चुके हैं। आप देख सकते हैं साइकिल है यहाँ पे, सब रिपेयरिंग हो चुका है। और यहाँ हमारा फ्रेंड है, बोलना चाहता है अभी। बोलिए सर। अरे बोलना भी अभी। लौड़ू ललित। तो अभी चलते हैं कुछ खाने बाहर। फोन काट दी मम्मी यार। तो फिर चलते हैं, मिलते हैं। कल जाना है प्रैक्टिस पे। तो फिर अभी हम लोग जा रहे हैं कुछ खाने के लिए। तब तक मिलते हैं। गाइस मैं निकल गया हूँ, अभी जा रहा हूँ प्रैक्टिस स्पॉट पे प्रैक्टिस करने। आज प्रैक्टिस करूँगा और आज 5 बजे ट्रेन है, तो जल्दी आना है साइकिल से। तो चलिए वहाँ पर पहुँच के आपको वीडियो करता हूँ। ओह बॉय, बुलडॉग छोड़ना होगा। सरदार चिड़ियाघर भाई। तो अब रखते हैं, फिर अब पहुंचने के बाद ही मिलते हैं। भाई We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. तो प्रैक्टिस का ज़्यादा क्लिप नहीं ले पाया हूँ। और स्पर्स को मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा ये इस टायर के लिए, मैक्सिस टायर। तो ट्रेन के लिए हम लोग लेट हो रहे थे, तो जल्दी जल्दी साइकिल को पैक किए और फिर निकल लिए।
बैठा हूँ सीट पे। तो चलते हैं, स्टेशन पे मिलते हैं।